वेलकम टू पायनियर क्लासेस। आपका ट्रिगोनोमेट्री टेस्ट है। लगातार आपसे 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपको बस एक शब्द में उत्तर देते जाने हैं, जो फार्मूले हों उस टाइप से। आपका पहला प्रश्न है, साइन थीटा बराबर क्या होता है? लंब और कर्ण आधार वाला के अनुपात में। उसी में आपको 6 प्रश्न हैं। कॉस थीटा बराबर क्या होता है? टेन थीटा बराबर क्या होता है? कॉट थीटा बराबर क्या होता है? सेक थीटा बराबर क्या होता है? कॉसेक थीटा बराबर क्या होता है? कॉस थीटा बटा कॉट थीटा किसके बराबर होता है? सेक थीटा बटा टेन थीटा किसके बराबर होता है? कॉट थीटा बटा कॉसेक थीटा किसके बराबर होता है? टेन थीटा बटा साइन थीटा किसके बराबर होता है? यह आपका 10वां प्रश्न था। 11वां, कॉसेक थीटा बटा सेक थीटा किसके बराबर होता है? साइन थीटा बटा कॉस थीटा किसके बराबर होता है? टेन थीटा बटा सेक थीटा किसके बराबर होता है? कॉट थीटा बटा कॉस थीटा किसके बराबर होता है? साइन थीटा बटा टेन थीटा किसके बराबर होता है? कॉसेक थीटा बटा कॉट थीटा किसके बराबर होता है? सेक थीटा बटा कॉसेक थीटा किसके बराबर होता है? कॉस थीटा बटा साइन थीटा किसके बराबर होता है? यह आपका 18वां प्रश्न था। 1 बटा कॉसेक थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा साइन थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा सेक थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा कॉट थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा कॉस थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा टेन थीटा किसके बराबर होता है? यह आपका 24वां प्रश्न था। 25वां, टेन थीटा गुने कॉस थीटा किसके बराबर होता है? सेक थीटा गुने कॉट थीटा किसके बराबर होता है? साइन थीटा गुने कॉट थीटा किसके बराबर होता है? सेक थीटा गुने साइन थीटा किसके बराबर होता है? कॉस थीटा गुने सेक थीटा किसके बराबर होता है? टेन थीटा गुने कॉसेक थीटा किसके बराबर होता है? यह आपका 30वां प्रश्न था। 31वां, साइन 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है? कॉस 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है? टेन 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है? कॉट 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है? सेक 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है? कॉसेक 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है? साइन 0 का वैल्यू कितना होता है? कॉस 0 का वैल्यू कितना होता है? टेन 0 का वैल्यू कितना होता है? कॉट 0 का वैल्यू कितना होता है? सेक 0 का वैल्यू कितना होता है? कॉसेक 0 का वैल्यू कितना होता है? यह आपका 42वां प्रश्न था। साइन 30 का वैल्यू कितना होता है? कॉस 30 का वैल्यू कितना होता है? टेन 30 का वैल्यू कितना होता है? कॉट 30 का वैल्यू कितना होता है? सेक 30 का वैल्यू कितना होता है? कॉसेक 30 का वैल्यू कितना होता है? साइन 45 का वैल्यू कितना होता है? कॉस 45 का वैल्यू कितना होता है? टेन 45 का वैल्यू कितना होता है? कॉट 45 का वैल्यू कितना होता है? सेक 45 का वैल्यू कितना होता है? कॉसेक 45 का वैल्यू कितना होता है? यह आपका 54वां प्रश्न था। 55, साइन 60 का वैल्यू कितना होता है? कॉस 60 का वैल्यू कितना होता है? टेन 60 का वैल्यू कितना होता है? कॉट 60 का वैल्यू कितना होता है? सेक 60 का वैल्यू कितना होता है? कॉसेक 60 का वैल्यू कितना होता है? यह आपका 60वां प्रश्न था।
61वां, साइन 90 का वैल्यू कितना होता है? कॉस 90 का वैल्यू कितना होता है? टेन 90 का वैल्यू कितना होता है? कॉट 90 का वैल्यू कितना होता है? सेक 90 का वैल्यू कितना होता है? कॉसेक 90 का वैल्यू कितना होता है? लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर किसके बराबर होता है? रूट अंडर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर किसके बराबर होता है? रूट अंडर कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर किसके बराबर होता है? रूट अंडर कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर किसके बराबर होता है? कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर किसके बराबर होता है? कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर किसके बराबर होता है? यह आपका 72वां प्रश्न था। 73, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा कितना होता है? 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? रूट अंडर 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? रूट अंडर 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? सेक स्क्वायर थीटा माइनस टेन स्क्वायर थीटा कितना होता है? 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? 1 माइनस सेक स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? बोलो कि ये थोड़ा सा उल्टा हुआ है। सेक स्क्वायर थीटा माइनस 1 किसके बराबर होता है? रूट अंडर 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? रूट अंडर सेक स्क्वायर थीटा माइनस 1 किसके बराबर होता है? यह आपका 82 प्रश्न था। 83, साइन थीटा गुने कॉसेक थीटा कितना होता है? कॉस थीटा गुने सेक थीटा कितना होता है? टेन थीटा गुने कॉट थीटा कितना होता है? रूट अंडर 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? साइन थीटा बटा रूट अंडर 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? रूट अंडर 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा बटा साइन थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा रूट अंडर 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? ये आपका 89 प्रश्न था। 90, 1 बटा कॉस थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा भलुक साइन थीटा, 1 बटा साइन थीटा किसके बराबर होता है? यह आपका 90वां प्रश्न था। 91, रूट अंडर 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? रूट अंडर 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा बटा कॉस थीटा किसके बराबर होता है? कॉस थीटा बटा रूट अंडर 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा कॉस थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा रूट अंडर 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? 96, ये आपका 95 था। टेन थीटा बटा रूट अंडर 1 प्लस साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा रूट अंडर 1 प्लस साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? 1 बटा टेन थीटा किसके बराबर होता है? रूट अंडर 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है? रूट अंडर 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा बटा टेन थीटा किसके बराबर होता है? इस प्रकार से आपके 100 प्रश्न पूरे हुए। आप अपने आंसर्स का मिलान कर लें। आपके आंसर्स लगातार बोले जाएंगे, हो सके तो एक दूसरे से कॉपी इंटरचेंज कर लें। आपके आंसर्स इस प्रकार हैं। आपका आंसर है, पहला का लंब बटा कर्ण, दूसरे का आधार बटा कर्ण, तीसरे का लंब बटा आधार, चौथे का आधार बटा लंब, पांचवे का कर्ण बटा आधार, छठे का कर्ण बटा लंब, सातवें का साइन थीटा, आठवें का कॉसेक थीटा, नौवें का कॉस थीटा, 10वें का सेक थीटा, 11 का कॉट थीटा, 12 का टेन थीटा, 13 का साइन थीटा, 14 का कॉसेक थीटा, 15 का कॉस थीटा, 16 का सेक थीटा, 17 का टेन थीटा, 18 का कॉट थीटा, 19 का साइन थीटा, 20 का कॉसेक थीटा, 21 का कॉस थीटा, 22 का टेन थीटा, 23 का सेक थीटा, 24 का कॉट थीटा, 25 का साइन थीटा, 26 का कॉसेक थीटा, 27 का कॉस थीटा, 28 का टेन थीटा,
29 का कॉट थीटा, 30 का सेक थीटा, 31 का कॉस थीटा, 32 का साइन थीटा, 33 का कॉट थीटा, 34 का टेन थीटा, 35 का कॉसेक थीटा, 36 का सेक थीटा, 37 का जीरो, 38 का 1, 39 का जीरो, 39 का अपरिभाषित, 41 का 1, 42 का अपरिभाषित, 43 का 1/2, 44 का √3/2, 45 का 1/√3, 46 का √3, 47 का 2/√3, 48 का 1/2, 49 का 1/√2, 50 का 1/√2, 51 का 1, 52 का 1, 53 का √2, 54 का √2, 55 का √3/2, 56 का 1/2, 57 का √3, 58 का 1/√3, 59 का 1/2, 30 का 2/√3, 61 का 1, 62 का 0, 63 का अप्रवासी, 64 का 0, 65 का अप्रवासी, 66 का 1, 67 का कर्ण स्क्वायर, 68 का कर्ण, 69 का लंब, 70 का आधार, 71 का लंब स्क्वायर, 72 का आधार स्क्वायर, 73 का 1, 74 का साइन स्क्वायर थीटा, 75 का कॉस स्क्वायर थीटा, 76 का साइन थीटा, 77 का कॉस थीटा, 78 का 1, 79 का सेक स्क्वायर थीटा, 80 का टेन स्क्वायर थीटा, 81 का सेक थीटा, 82 का टेन थीटा, 83 का 1, 84 का 1, 85 का 1, 86 का कॉस थीटा, 87 का टेन थीटा, 88 का कॉट थीटा, 89 का सेक स्क्वायर थीटा, 90 का कॉसेक थीटा, 91 का साइन थीटा, 92 का टेन थीटा, 93 का कॉट थीटा, 94 का सेक थीटा, 95 का कॉस थीटा, 96 का साइन थीटा, 97 का कॉस थीटा, 98 का कॉट थीटा, 99 का सेक थीटा, 100 का कॉसेक थीटा। आप इसी प्रकार बने रहें ट्रिगोनोमेट्री पार्ट 2 के साथ। फिर मिलेंगे, जल्द मिलेंगे। गुड लक।